हेलो बच्चों, ये देखो मेरे पास कितना बढ़िया सारा ट्रैक्टर है। अरे ये क्या है? अरे ये तो बड़े वाला ट्रैक्टर है। ओह माय गॉड! ओह, बड़े वाले ट्रैक्टर पर छोटा सा ट्रैक्टर हमारा भी है। ये देखो, हमारे ट्रैक्टर के पीछे तो हल भी है। ये क्या है? ये तो भैंसे हैं। अरे ये तो गैया है। अरे गैया गैया, बेबी को मत मारो मत मारो। अरे अरे, नो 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 गैया, मत मारो इन दोनों बेबी को। ये कितने प्यारे से बेबी है। बाय बाय बच्चों।